दोस्तों, इस पत्ते को देखिए, ध्यान से देखिए। ये शिवली फूल का पेड़ है और शिवली फूल का पत्ते है। इसमें अभी तक फूल नहीं आया, अभी आने का टाइम है। ये शिवली फूल जैसे जिसको नाइट जैस्मिन भी बोलते हैं लोग, और भी कई प्रकार नाम है इसका। ये सफ़ेद छोटा छोटा फूल रहता है। अभी फूल आया नहीं तो मैं फूल दिखाता आप लोगों को। लेकिन जब फूल ये आएगा, नाइट को आएगा और सुबह नीचे गिर जाता है। ये शिवली फूल का पेड़ है। इससे कई प्रकार बीमारियों का इलाज किया जाता है। बहुत महत्वपूर्ण पौधे हैं ये शिवली फूल का पौधे है। इसका पत्ते से कई प्रकार बीमारियों का इलाज किया जाता है। ध्यान से देखिए दोस्तों, ये शिवली फूल का पत्ते पौधे है ये। जी हाँ दोस्तों, आप लोग थंबनेल में बिल्कुल सही देखा। बुखार, जुकाम और खांसी और बदन दर्द और कभी कभी सर को भी भारी लगता है, तो उसके लिए अभी डॉक्टर के पास जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप लोग घर बैठे पेड़ पौधों की मदद से आसानी से अपना जो इलाज वो आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों क्या होता है, पहले भी ऐसा होता था, डॉक्टर के पास जाने का जरूरत नहीं था। पहले ज़माने के लोग घर में बैठे पेड़ पौधों की मदद से इलाज करते थे, और धीरे धीरे क्या हुआ, और हमारा जो टेक्नोलॉजी एडवांस हुआ, और उसके वजह से हम लोग पेड़ पौधों की जो जानकारी है वो धीरे धीरे हम लोग भूलते गए, और डॉक्टर के पास जाते हैं, फिर दवा लेते हैं, केमिकल भरा दवा वो लेते हैं। उसको पीने से हम लोगों का काफ़ी साइड इफेक्ट होता है, हम लोग को मालूम नहीं। वो पीने से काफ़ी साइड इफेक्ट होता है और काफ़ी परेशानी भी बाद में उस देखा जाता है। तो आज जो मैं दवा लेके आया हूँ वो बिल्कुल नेचुरल है दोस्तों। आप लोग उसको इस्तेमाल करके घर बैठे आसानी से जो अपना प्रॉब्लम है वो ठीक कर सकते हैं, बीमारियों का इलाज कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो दोस्तों, उससे पहले मैं हूँ शेखर नाथ। आप सबको स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल कुदरत की दुनिया। दोस्तों, आप लोग अगर मेरा चैनल पे जो नया है, प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, और पास में बेल का आइकन दिया हुआ है उसको भी प्रेस करके रखिए, ताकि जब भी मैं इसी तरह कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और आप लोग मेरा वीडियो देख के उसका लाभ उठा सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आइए दोस्तों, हम लोग को दवा बनाने के लिए क्या क्या सामान चाहिए वो पहले देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, मधु जो डाबर हानी, मैं डाबर कंपनी का लिया हूँ। आप लोग कोई कौन सा भी कंपनी का ले सकते हैं, या अगर घर में है वो भी चलेगा। और साथ में यह अदरक लिया हूँ जो हर किसी की किचन रूम में रहता है। और ये तुलसी का पत्ते है। और दोस्तों, वीडियो का पहले जो दिखाया था शिवली फूल का पेड़, ये शिवली फूल का पेड़ से पत्ते तोड़ के लाया हूँ। तो आप लोगों को जुकाम, सर्दी, खांसी, बदन दर्द और बुखार है तो आप लोग क्या कीजिए, ये शिवली का पत्ते का रस निकालिए और 2 चम्मच शिवली का पत्ते का रस 2 चम्मच लीजिए। अगर आपका शरीर में बुखार नहीं है, सिर्फ जुकाम, सर्दी, खांसी है तो सिर्फ 1 चम्मच लीजिए। अगर बुखार है तो 2 चम्मच लीजिए। और साथ में ये तुलसी का पत्ते का रस भी 1 चम्मच लीजिए। अदरक का भी रस निकाले और 1 चम्मच अदरक का रस भी लीजिए। और ये जो मधु है ये 1 चम्मच लीजिए। अगर आप लोग छोटे बच्चे को पिलाना है, 5 साल का नीचे जो बच्चा रहता है उसको पिलाना है तो सिर्फ आधा चम्मच मधु लीजिए। अगर बड़े आदमी के लिए 1 चम्मच लीजिए, और 5 साल का नीचे जो बच्चा रहता है उसके लिए तो आधा चम्मच, सिर्फ आधा चम्मच लीजिए। और ये चारों को एक साथ मिला के आप लोग सुबह शाम 2 टाइम पिलाइए। 2-3 दिन पिलाइए। उसके बाद देखेंगे धीरे धीरे आपका जो बुखार, बदन दर्द, शरीर दुख रहा है, खांसी है, वो पूरा धीरे धीरे ठीक होने लगेगा और बिल्कुल तंदुरुस्त बन जाएंगे और स्वस्थ हो जाएंगे आप लोग। और बाज़ार से कोई दवा खाने का भी कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोग इसी तरह आपका जो बीमारी ठीक कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, मेरा वीडियो इतना तक है। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि वो लोग भी मेरा वीडियो देख के उसका लाभ उठा सके। और कुछ समझने में परेशानी हुआ तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। धन्यवाद दोस्तों।